आज मैं आपको सुनाऊँगी हाथी और चूहे की कहानी। तो ये शुरू करते हैं। ये कहानी हाथियों के एक झुंड के बारे में है, जिन्हें एक झील से पानी पीने के लिए चूहों के एक गांव को पार करना पड़ता था। लेकिन हर बार जब वह चलते थे तो कई चूहे हाथियों के पैरों के नीचे कुचले जाते थे। इसलिए चूहों ने हाथियों के झुंड के राजा को अपना मार्ग बदलने के लिए कहा। राजा उनकी बात पर सहमत हो गए। एक दिन हाथियों का झुंड शिकारियों द्वारा जाल में फंस गए। उन्होंने भागने की कोशिश की लेकिन व्यर्थ रहे। जब चूहों ने हाथियों के बारे में सुना तो वे घटनास्थल पर पहुंचे। उन्होंने जल्दी से रस्सियों को चबाया और हाथियों को आज़ाद कर दिया। हाथी चूहों के प्रति आभारी हुए और राजा हाथी को एहसास हुआ कि उन्हें चूहों की शक्ति को कम नहीं समझना चाहिए।